एक गरीब लड़का था जिसने छोटी उम्र में ही अपने माँ बाप को खो दिया। वह स्कूल जाता था लेकिन वहाँ के अमीर बच्चे उसे पुराने फटे कपड़ों में देखकर मजाक उड़ाते और हंसते थे। एक दिन स्कूल से लौटकर वह घर आया और फूट फूट कर रो पड़ा, लेकिन आंसू पोंछकर उसने ठान लिया अब मेहनत करके अपनी जिंदगी बदलनी है। वह सड़कों पर खाली बोतलें इकट्ठा करने लगा, उन्हें बेचकर थोड़ा थोड़ा पैसा बचाने लगा। इसके बाद उसने मजदूरी का काम भी शुरू कर दिया, कभी ईंटें ढोता तो कभी मिस्त्री की मदद करता। दिन रात की मेहनत के बाद उसने इतना पैसा इकट्ठा कर लिया कि अपने लिए नए कपड़े खरीद सका। अगले दिन जब वह नए कपड़े पहनकर स्कूल पहुंचा तो वही अमीर बच्चे जो पहले उसका मजाक उड़ाते थे उसे देखकर स्तब्ध रह गए। उसकी आंखों में अब आंसू नहीं बल्कि गर्व और जीत की चमक।